Oh, poor calf. Oh my God, look at her. She's just been chewed down on the face by these dogs, wild dogs. And it's just looking really bad. Her tooth sticking out. I don't know if I pray to Gopal that she can survive. Our doctor's here. Our team of Gau Sevaks are here. We're doing our best. Oh my God, look at that. That is bad. That is bad. Oh Krishna. पकड़ो उसको, पकड़ो ठीक से पकड़ो. That's this is disinfectant. अच्छा इसमें भैया वो कुत्ते का काटने का वो इंजेक्शन लगेगी रेबीज का? लगनी तो चाहिए ना. लायो अभी काट गया कुत्ता. हाँ तो मतलब ये तो इसको मतलब कि देखिए ये गौशाला है प्रभु जी. अब इसमें जो भी है अपनी यहाँ पर ये है वहाँ पर तो इसमें कितने दिन तक अरे 4 बंदी हो कुत्ता का ही होता है यार. इसकी पट्टी ना डेली ना हो रही, डेली होनी पड़ेगी. हाँ जब ये घाव भरेंगे, जब घाव भरेगा तो इसमें तो प्रभु जी आपको प्रभु जी रोज आना पड़ेगा. हाँ, रोज है ना. शाम को आ जाओ. कितने बजे आओगे? शाम को, सुबह जब टाइम मिलेगी आप लेकिन जिम्मेदारी के साथ प्रभु जी, ठीक है ना. इसमें कुछ भरोगे नहीं लगाऊंगा मैं अभी. अच्छा ठीक है, साफ कर रहे हैं. अरे बाप रे बाप. Oh Krishna, the full skin is just ripped off from the bottom. I pray that she's gonna be fine. Yeah, she's gonna be fine, right? A team of dedicated sevaks, Krishna will reward with a nice, healthy calf in the near future. You'll be fine, my dear. You'll be fine. Don't worry, okay? You're in good hands. My dear. Oof. She's also got swollen here. यहाँ पर भी फूला हुआ है. हाँ? अच्छा इसी के कारण हुआ है. ये सूजन सी हो गई. तो इसके बाद ये फूल राजा आवड़े. अच्छा. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे राम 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 हरे हरे. पूरा डिसइंफेक्टेंट. हाँ, सारे कीड़े कीटाणु सब मर जाएंगे इससे. जय हो गौ माता. आप ठीक हो जाओगी, चिंता मत करना. हाँ, आपकी जीभ चलनी है. 2 दिन में फायदा पड़ जाएगा. 2 दिन में हो जाएगा फायदा. क्या बात है डॉक्टर साहब. अरे देखो तिलकधारी महाराज हैं. वैष्णव, परम वैष्णव, भक्तों की सेवा हो रही है. इस्कॉन में ये मेरी सेवा. हाँ, ये इस्कॉन का गुरुकुल जो है ना यहाँ पर, आजई में ही है. यहाँ से ज्यादा दूर नहीं. कितना दूर होगा यहाँ से? यहाँ से ये रहो. अच्छा, इस्कॉन के गुरुकुल के डॉक्टर, वहाँ पर भी तो गौशाला है. बहुत बढ़िया वहाँ तो है ना. कितनी गैया है वहाँ? 205 गैया है. जय गौ माता की जय. 205 गई. और वहाँ से इस्कॉन के डॉक्टर आ रहे हैं हमारी यहाँ पर गौशाला में हमारी प्यारी सी बछड़ी को देखने के लिए. बहुत धन्यवाद. श्री प्रभुपाद की जय. इसमें